यह एक प्यारे कुत्ते की कहानी है। एक सुनहरे रंग का कुत्ता पार्क में अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था। वह लाल गेंद को अपने मस्तिष्क से दौड़कर लाना पसंद करता था। सभी लोग उसकी मासूमियत पर हंसते थे। अचानक उसने गेंद खो दी और उसके दोस्त मदद के लिए दौड़ पड़े। साथ मिलकर उन्होंने गेंद ढूंढी और खेलना जारी रखा। यह दिन उनके बीच की दोस्ती को और मजबूत बना गया। कुछ समय बाद उन्होंने एक हरा फ्रिस्बी देखा। कुत्ते ने उसे लाने के लिए दौड़ लगाई। वह गंदगी में खेलते हुए बहुत खुश था और उसकी आंखों में चमक थी। उसके दोस्तों ने उसे सराहा और उसकी प्यारी हरकतों पर मुस्कुराए। दिन खत्म होते होते उन्होंने साथ में कई यादें बनाई। यह दिन उनके जीवन का एक खास क्षण बन गया।